कावासाकी ZX-10R इनलाइन 4 सिलेंडर का आज हम लोग एग्जॉस्ट नोट सुनने वाले हैं। उस पे लगा हुआ SC प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट। तो तुम्हें ओरिजिनल SC प्रोजेक्ट एग्जॉस्ट का प्राइस जानना है तो तुम लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो और वहां पे बाइक से रिलेटेड जो भी एक्सेसरीज आता है मैं उस चैनल पे डाल देता हूं। तो जाके फटाफट से मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। तो अभी तक तुमने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लो। इस चैनल पे मिलेगा तुमको बाइक से रिलेटेड कंटेंट, वो भी भर भर कर।